आज हमारे पास एक ब्रांडेड सीपीयू आया है जो पूरा खाली ही पड़ा है और कस्टमर का बजट कम है, तो इस पीसी को रेडी करना है और इस पे बिलिंग सॉफ्टवेयर यूज़ करना है। ये कंप्यूटर के एसएमपीएस में 24 पिन का कनेक्टर है, तो इसमें नॉर्मल मदरबोर्ड भी आ सकता है। इसमें यूज़ करेंगे H61 मदरबोर्ड, i3 थर्ड जनरेशन प्रोसेसर, 8 GB रैम, 128 GB SSD और 500 GB का हार्ड डिस्क। फिर प्रोसेसर को मदरबोर्ड में लगा के रैम और फैन को भी लगा दिया और मदरबोर्ड पूरा रेडी हो गया और पावर ऑन करके चेक किया तो डिस्प्ले भी आ रहा है। ये कैबिनेट में पावर बटन का भी इशू है, तो जुगाड़ लगा के पावर बटन को भी प्रॉब्लम सही कर दिया। फिर फटाक से पार्टीशन बना के विंडोज इंस्टॉलेशन कर लिया और एक बार चेक भी कर लिया तो बढ़िया चल रहा है और ये पीसी हमने कस्टमर को दे दिया। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।